एक घने जंगल में तोता और खरगोश अच्छे दोस्त थे। दोनों हर दिन साथ खेलते, हंसते और भोजन खोजते। एक दिन जंगल में शिकारी आया। उसने जाल बिछाया। तोता तो उड़ गया, लेकिन खरगोश जाल में फंस गया। तोता जोर जोर से चीखने लगा और जंगल के जानवरों से मदद मांगी, पर कोई नहीं आया। शिकारी खरगोश को पकड़कर ले गया। तोता पेड़ पर बैठा घंटों रोता रहा। वह सोचता रहा, काश वह खरगोश को बचा पाता। अब वह अकेला हो गया और अपने दोस्त की याद में हर दिन दुखी होकर आसमान में उड़ता रहा।